من قرأ الفاتحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسة مخلوقاته الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المبعوث بالحق نبيا والمصطفى بالرسالة نجيا العبد المؤيد والرسول المسدد والنبي الممجد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد الملقب بالحبيب والمكنى بأبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أقلام الورى ومصابيح الدجى وأمان لأهل السرى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صلوات محمد وآل محمد ने सालार शहीदा और मातमदारा ने आले रसूल सिलसिले अशरा मजालिस की आज सातवीं मजलिस में छह मुहर्रमुल हराम और सातवीं की ये शब लग गई आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आया वाफी हिदाया जिसे उनवान सुखन करार देकर मुख्तलिफ पहलुओं से मुख्तलिफ मराहिल से गुजरते हुए
فلسفہ محبت خدا اور اہمیت اتباع رسول اللہ پر آپ کی سمع خراشی کر رہا ہوں. ارشاد ہوا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. ماشاءاللہ. اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے, اے رسول ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو میرا اتباع کرو, میری پیروی کرو, میرے پیچھے پیچھے چلو, مجھے فالو کرو, میرے آگے سرنڈر ہو جاؤ. یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم. اور اس کا اثر اور اس کا نتیجہ اور اس کا صلہ اور اس کا انعام یہ ہوگا کہ اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو اللہ بخش دے گا. یہ ہے راز بندگی اور یہ ہے کامیابی. یہ بندگی اتباع رسول اللہ کے حوالے سے کل ایک منزل تک آپ کے اذہان عالیہ کو لے آیا تھا کہ اللہ کی محبت کا بدل اور اس کا قائم مقام اتباع رسول اللہ ہے. بے شک بے شک. یعنی یہ کہ جس کو بھی اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے اور دلیل چاہیے, یعنی وہ محبت جو اللہ کو قبول ہو, ایک بندے کی ایک عبد کی وہ محبت کہ جو اللہ اسے ایکسپٹ کرے اور قبول کرے اور سند دے, وہ ہے اتباع رسول اللہ. اب منزل اتباع میں جیسا کہ آپ نے سماعت فرمایا کہ کوئی نہ کوئی نقش اور کوئی نہ کوئی نمونہ چاہیے, اور وہ نقش اور نمونہ اتنا مکمل ہونا چاہیے کہ جہاں پر کوئی بھی غلطی اور خطا کا امکان نہ ہو. ماشاءاللہ. مگر آج میں دوسرے زاویے سے جائزہ لینا چاہ رہا ہوں. توجہ ہے کہ محبت خدا کو براہ راست کسی محبت سے کیوں نہیں بدلا گیا. ایک دن تمہیدن دو جملے کہہ کے میں کسی اور رخ پہ چلا گیا تھا. کیا ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ محبت کا بدل محبت ہی ہو جائے؟ یہ محبت سے اتباع کی طرف کیوں گھمایا گیا؟ واہ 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 کیا بات. اور تمہیدن میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ محبت کے سفر کا آغاز بھی محبت ہے اور انجام بھی محبت ہے. مگر درمیان سے اتباع رسول شریعت کے پرخار وادی سے گزارا گیا تاکہ امتحان محبت ہو جائے اور صحیح محبت کرنے والا اور فریب محبت میں مبتلا ہونے والا یا مبتلا کرنے والا وہ دونوں الگ ہو جائے. بہت خوب بہت خوب. اگر محبت کو محبت سے براہ راست بدل دیا جاتا کہ اگر کسی کو مجھ سے محبت ہے, اللہ کہتا کہ اگر مجھ سے محبت ہے تو فلاں سے محبت کرو. واہ جی واہ. تو اگر اس سے محبت کی جاتی کہ جس سے اللہ نے کہا ہے تو آداب محبت کون بتاتا؟ انداز محبت کون بتاتا؟ جس کا جیسے دل چاہتا محبت کر لیتا. اور ہر ایک یہ دعویٰ کرتا کہ ہم محبت کرنے والے ہیں. یعنی اتنے وحی کے پہرے اور آداب محبت سکھائے جانے کے باوجود آپ کو اس معاشرے میں خود ہمارے درمیان جو ہم سے تھوڑا سا دور ہے وہ ان کے درمیان
और जो हमसे बहुत करीब है उनमें भी आपको यह नजर आएगा कि मोहब्बत का दावा हर एक को है, मगर मोहब्बत के आदाब में फर्क नजर आ रहा है। और जो भी कर रहे हैं उसे कह रहे हैं कि ये हमारी मोहब्बत है, हम बड़ी मोहब्बत करते हैं, बहुत चाहते हैं फला फला को। अभी मैं नहीं कह रहा हूं कि किससे मोहब्बत, अभी तो सिर्फ अल्लाह से मोहब्बत की बात हो रही है। अब अल्लाह अगर बराह रास्त मोहब्बत को मोहब्बत से बदल देता तो बेदलील और खोखली मोहब्बत का दावा हर एक करता रहता, फिर दावा दावा रह जाता, दलील मोहब्बत न मिलती। जो है कि नहीं है, आवाज आई कि मुझे मालूम है कि तेरे कल्ब मुस्तर और मुहिब को तस्कीन न होगी जब तक के दरे महबूब तक पहुंचा ना दिया जाए, मगर मैं तुझे आदाब मोहब्बत सिखा के मोहब्बत के दर तक पहुंचाऊंगा। चरंचे मोहब्बत से इब्तिदा की है और इत्तेबाए रसूल पर की तरह के हवाले किया गया कि अब मेरे रसूल का इत्तेबा करो, ये तुझे बता देगा कि दरे महबूब कौन है, किनसे मोहब्बत करनी है, और यही बताएगा कि आदाब मोहब्बत क्या है, किनसे करनी है और कैसे मोहब्बत करनी है। वाह वाह वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरा है कि नहीं है, माशाल्लाह। तो अब रसूलुल्लाह की जात तक जब कोई आया तो ये है मरकज एतबार का, अल्लाह की मोहब्बत की दलील है पैगंबर की पैरवी। बेशक अब एक मुसलमान मोहम्मद से मोहब्बत करने चला, इत्तेबा करने चला, एक तरफ इताअत एक तरफ इत्तेबा, मोहब्बत खुदा का बदल। मैंने अर्ज किया पिछली मजलिसों में आपके अज़हार आलिया में होगा कि यह इत्तेबा रसूलुल्लाह है कि एक मुसलमान से पूछा गया कि अल्लाह को क्यों माना, तो कहा मोहम्मद के कहने से। इत्तेबा ही तो कर रहा है, कुरान को अल्लाह की कलाम क्यों माना, कहा मोहम्मद के कहने से। नमाज किस लिए पढ़ी, कहा मोहम्मद के कहने से। रोजा किस लिए रखा, कहा मोहम्मद के कहने से। अपने गाढ़ी कमाई से जकात किस लिए दी, कहा मोहम्मद के कहने से। हज किस लिए किया, रसूल के एतबार पर। जिहाद किस लिए किया, जानों का नजराना लेके हथेली में क्यों आए, कहा मोहम्मद के कहने से। भाई तवज्जो है कि नहीं है, इत्तेबाए मोहम्मद करता चला जा रहा है, यानी रिसालत पे अमल कर रहा है एक मुसलमान। वाह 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 वाह, माशाल्लाह। जो वजह यह है कि जब अल्लाह से मोहब्बत का दावा किया तो अल्लाह ने कहा कि इधर ना आओ बल्कि मोहम्मद की पैरवी करो, यही सारा इम्तिहान हो जाएगा। वाह वाह वाह, जब मोहम्मद की पैरवी करने लगा मुसलमान तो तौहीद के कलमे से लेकर माद और कयामत का अकीदा, नमाज के फुरूए दीन से लेकर ज़कात और जिहाद तक, जब हर शय पे अमल करने लगा, और अब जो है वो दलील मोहब्बत के तौर पे सनद चाहिए कि अल्लाह कबूल कर ले हमारी मोहब्बत को, रिसालत पे अमल करता रहा, तबलीग रिसालत मानता रहा, हर अकीदा मोहम्मद के एतबार पे मान लिया, हर अमल मोहम्मद के भरोसे कर लिया। अब जब सारा अमल करके यानी एक मुकम्मल मुसलमान बन के जब उसने चाहा कि सनद दे दी जाए, तो फौरन अजर रिसालत की आयत ने हाथ पकड़ा। तवज्जो है कि नहीं है, बहुत आसान लफ्जों में अर्ज करना चाह रहा हूं। भाई जैसे ही सारी रिसालत पे अमल करता चला गया, अजर रिसालत ने हाथ पकड़ लिया मुसलमान का कि सनद जब मिलेगी, ऐ रिसालत की मेहनतों पे अमल करने वाले, सनद तुझे जब मिलेगी, जब मेहनत तबलीग रिसालत का अजर मवद्दत कुर्बा अदा कर दे। मुश्किल ये होती है कि मुझसे कोई कहे या ना कहे तकल्लुफ में और एहतराम में, मुझे अंदाजा है कि ज़बान ज़ाहिर है कि बहुत ज्यादा अगर सख्त हो जाए, बहुत गहरी हो जाए बात, तो बहुत से नौजवान जो है उसे महरूम रह जाते हैं, और उनका लिहाज रखो
तो माशाल्लाह पढ़े लिखों की भी यहाँ कमी नहीं है, अच्छी जबान सुनने वाले। बिस्मिल्लाह। तो मैं चाह रहा हूँ कि जरा आसान लफ्जों में अपने मौजू का जो माल है और जो उसकी रूह है वो जवानों तक पहुंचा दूं। एक मिलजुल के सलावत पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अरे जरा सा और ऊंची आवाज में पढ़े सलावत। तो अब आपने देखा कि मोहब्बत का सफर मोहब्बत तक कैसे कराया गया। अल्लाह की मोहब्बत से बात चली, इत्तेबाए रसूलुल्लाह के हवाले किया गया, रसूल की रिसालत पर जब अमल करने लगा मुसलमान तो फौरन हाजिर रिसालत मोहब्बत अहले बैत लगाकर वाह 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 बहुत हूँ बहुत हूँ क्या कहें, अहले बैत की मोहब्बत तक पहुंचाया गया। इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह की मोहब्बत से जो चलेगा वो इत्तेबाए रसूल तक आएगा। वाह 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 जब इत्तेबाए रसूल तक आएगा तो उसे अजर रिसालत के तौर पर मोहब्बत अहले बैत तक पहुंचा दिया जाएगा। भाई मोहब्बत का बदल मोहब्बत हो गया, मगर दरमियान में इत्तेबा और शरीयत को रखा गया है ये बताने के लिए कि कोई ऐसा न पैदा हो जाए मुसलमान जो कहे कि शरीयत के अहकाम से क्या मतलब है, हम तो मोहब्बत करते हैं। ये गैरों के लिए नहीं है, माशाल्लाह ये अपनों के लिए भी है। मैं दोहराना नहीं चाहता, तवज्जो है कि नहीं है, मतलब नमाज की अहमियत नहीं है, माशाल्लाह रोजा क्या करेंगे रख के, हज क्या करेंगे करके, तवज्जो है कि नहीं है। हर साल ज़ियारतों पे जाएंगे चाहे हज एक बार न किया हो, भाई तवाज़ुन ये तीन मुकम्मल पैकेज है, ये आपके बाप दादा की मीरास नहीं है। भाई तवज्जो है कि नहीं है, ये दीन किसी के बाप दादा की मीरास नहीं है, ये दीन ज़हरा के बाप का है, ये हसन हुसैन के नाना का है। तो दीन का मिजाज अहले बैत बताएंगे, हम खुद से नहीं तय करेंगे हमें क्या करना है। तवज्जो है कि नहीं है, अंदर यही सबब है कि खाली मोहब्बत से अल्लाह राजी नहीं है बल्कि शरीयत की वादी से गुजार के आदाब मोहब्बत बताए हैं। अल्लाह को बदतमीज मोहब्बत नहीं पसंद है। क्या कहना कि उसकी बारगाह में बंदगी का अदब क्या है ये कौन बताए, माशाल्लाह ये कौन बताए कि अंदाज़े मोहब्बत क्या है। तो अब वो कि जो अहले बैत की मोहब्बत का दावा करते हैं, वाह तवज्जो है कि नहीं है, जिनकी कोई अदा ऐसी नहीं है कि जो अहले बैत की मोहब्बत कही जाए, वाह अब ये उनकी मजबूरी से ही आया मुद्दत परेशान किए हुए हैं, मोहब्बत अहले बैत से इनकार न करते हुए भी। भाई अजीब मंजिल है, जैसे जैसे कि कितने दुनिया के मुशरिक हैं सिर्फ करके भी अपने को मुशरिक मानने को तैयार नहीं है, वैसे कितने भी नकाब में दुश्मनाने अहले बैत है जो दुश्मनी करके भी दुश्मनी कबूल करने को तैयार नहीं है, इसलिए कि रुसवा हो जाएंगे। अब समझ में आया कि महबूब हो तो ऐसा हो कि दुश्मनी करके भी जुरात ना हो दुश्मनी के इजहार की। एक सलावत भी पढ़ा करें साथ में। तो मोहब्बत को मोहब्बत तक पहुंचाया गया बेशक, मगर इत्तेबाए रसूलुल्लाह कि अल्लाह से मोहब्बत है तो इत्तेबाए मोहम्मद करो, इत्तेबाए मोहम्मद किया तो सारे फहरिस्त लिखी हुई है मोहब्बत अहले बैत मोहब्बत है कुर्बा, मगर अहले बैत की मोहब्बत और तमाम दीन में एक फर्क है। वाह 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 सुभान अल्लाह, इसे हाजर रिसालत के तौर पर करार दिया गया।
और पहचाने क्या है? बेशक मोहब्बत अहले बैत भी जुज़्वे दीन है। बेशक बेशक नमाज और रोजा और सारे अकायद भी जुज़्वे दीन है। बेशक वो भी पांच है दीन का, मगर हर जुज जो है वो बराबर नहीं होता। भाई ये इमारत है, जमीन भी इसका जुज, फर्श भी इसका पार्ट है, इस कंस्ट्रक्शन का एक पार्ट है जमीन, छत भी इसका एक पार्ट है, दीवारें भी इसके अज्जा हैं, पिलर्स भी इसके अज्जा हैं, नक्शो नगार और कंगुरे भी इसके अज्जा हैं, इसकी आराइश और देवाइश भी इसके जुज हैं, और इसकी नींव भी इसका जुज है, मगर हर जुज आपस में बराबर नहीं है। कहने को तो सब जुज है, मगर अगर फर्श खोद दिया जाए तो बैठने में तो जहमत होगी, मगर इमारत का वजूद जो है वो खतरे में नहीं है। छत अगर गिरा भी दी जाए तो ये बात और है कि साया नहीं रह जाएगा, मगर पूरा वजूद खतरे में नहीं है। एक दीवार हटा भी दी जाए तो तीन दीवारें इसे रोक सकती है, चार पिलर में एक गिर भी जाए तो दो पिलर तीन पिलर इमारत को रोक लेंगे, नक्शो नगार में कमी आ जाए, कंगुरा गिर जाए, इमारत नाकिस तो होगी, मगर वजूद इमारत खतरे में नहीं है। मगर एक जुज ऐसा है जो जुज भी है इमारत का और शर्त भी है इमारत की, कि जिस पे इमारत ठहरी हुई है वो है इसका फाउंडेशन, वो है इसकी नींव। भाई तवज्जो है कि नहीं है? बाकी अज्जा से इमारत नाकिस तो हो जाएगी, मगर वजूद इमारत का आदम नहीं होगा, खतरे में नहीं होगा। मगर नींव ऐसा जुज है कि अगर ये नींव ये जुज अगर खींच लिया गया तो सारी इमारत जो है वो ढह जाएगी, उसका वजूद खतरे में है। भाई तवज्जो है कि नहीं है? सारे एकाकायत जो है वो जुज़्वे दीन है, सारे फुरूए दीन जो है वो जुज़्वे दीन है, मगर मवद्दत अहले बैत और विलायत अहले बैत ये भी जुज़्वे दीन है, मगर ये बुनियाद दीन है, इसीलिए इसे अजर रिसालत करार दिया। यानी वो सब अज़ाए दीन है, ये शर्त दीन है, जुज हटे तो वजूद खतरे में नहीं आता, मगर शर्त हटा दी जाए जो है कि नहीं है? यानी अगर रिसालत कोई अदा ना करे माशाल्लाह तो रिसालत पे अमल करना बेकार। बहुत खूब क्या कहने, वाह वाह वाह, जो है कि नहीं है माशाल्लाह। भाई मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, बल्कि कुरान की आयतें बता रही है और मुस्तनद रिवायतें बता रही है कि पैगंबर और अल्लाह ने आले मोहम्मद को तवज्जो, यानी रसूलुल्लाह पे ठहरा नहीं है सफर मोहब्बत, वाह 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 वाह, बल्कि आले मोहम्मद पे लाके खत्म की गई है बात, यानी आखिरी शर्त आले मोहम्मद की मोहब्बत को बनाया गया है। बहुत बेदार रहिएगा, मैं बहुत खतरनाक बात अब कहने जा रहा हूं। यानी मोहब्बत खुदा के बदले इत्तेबाए रसूल, अल्लाह कह सकता था जिसको हमसे मोहब्बत है वो मोहम्मद से मोहब्बत करे, नहीं कहा, इत्तेबाए मोहम्मद के हवाले किया ताकि बात जो है वो आखिरी शर्त तक पहुंचे, वो है आले मोहम्मद की मोहब्बत। भाई तवज्जो है कि नहीं है? अब हदीसें भी यही कह रही हैं और उसके अल्फाज भी अजीब, मैंने अर्ज किया कि पैगंबर की मोहब्बत पे आके नहीं रोका गया, पैगंबर की मोहब्बत पे नहीं रोका गया, आले मोहम्मद तक लाया गया। आखिरी फिल्टर लगाया गया आले मोहम्मद की मोहब्बत, कनेक्ट हो जाए तो आगे बढ़ू। अब आप उठा के हदीसें देखिए, ज़मख़शरी ने भी तफ़सीर कशाफ में लिखा, चौथी सदी हिजरी के अहले सुन्नत के मोतबर तरीन मुफस्सिर है तफ़सीर कशाफ, वो लिखते हैं यह हदीस जो बड़ी मशहूर है वो यूं है कि पैगंबर ने फरमाया कि आला माता आला हुब्बे आले मोहम्मद, माता शहीदा, आला माता आला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा, अला मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता मकफूरल्लाह, अला मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मद
वो शहीद है। बेशक बेशक आगा हो जा जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मरा, वो तौबा किया हुआ मरा, तायब मरा। आगा हो जा जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मरा, वो मग़फ़ूरन लह मरा, बख्शा हुआ मरा, मग़फ़रत किया हुआ मरा। ये किसी मलंग के जुमले नहीं है जो कह के डाल दिया जाए। ये बहुत बड़े इमाम अहले सुन्नत मुस्तनद सहाबा से रिवायत करके रसूलुल्लाह से मिलाते हैं कि आ हजरत ने फरमाया, और आ हजरत ने फरमाया तो इसका मतलब क्या हुआ? अरे अल्लाह ने फरमाया। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। मेरी कुछ फाइलें खुले, मैं कहने का मकसद बाद में आने वाले भाई मैं क्या आज करूं। आप हजरत दरवाजे के सामने लिल्लाह ना बैठा करें, डिस्टर्ब होता है, उठ जाए थोड़ा सा, एक सलवार पढ़े आगे आ जाए, कम से कम रास्ते में देखिए कितनी जगह है, थोड़ा थोड़ा प्लीज एक दो मिनट बैठे ताकि जल्दी जल्दी मंजिल तय करूँ। और ये सलावत और आगे आइए, इसके बाद मिलनी उतनों मिलनी। ये देखिए जगह, देखिए देखिए कितनी जगह है, ये देखिए देखिए तकल्लुफ कर रहे हैं आप, ये देखिए जगह देखिए इधर आ जाए। अरे जिनको उठने में जहमत हो रही है उनको रहने दें, लड़के आगे आ गए, बच्चे आगे आ गए। अरे तकबीर अल्लाह मोहम्मद। माता शहीदा
जो मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत पे मरे वो शहीद, जो मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत पे मरे वो ताइब, जो मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत पे मरे वो मग़फ़ूरन लह, बख्शा हुआ। और इसके सिक्के का दूसरा पहलू भी कि जिस पे हमने कहा था लोगों को बड़ी वहशत होती है कि बस मोहब्बत की बातें कीजिए, सरकारे दो आलम से उस वक्त तुम्हारे पीरों ने क्यों नहीं कह दिया था कि ये आप क्या फरमा रहे हैं। दूसरा पहलू अला मम्मा ताला बुग़्ज़े आले मोहम्मद माता काफिरा। तेरा बुग्ज कुफ्र है और तेरा बुग्ज निफाक। मैं कहूंगा या रसूल अल्लाह, उस रिवायत में अला हुब्बे आले मोहम्मद अला बुग्ज़े आले मोहम्मद, मोहम्मद भी से हटा दिया आले मोहम्मद, इस हदीस में फरमा रहे हैं, ये भी वही लिखी है, अली तेरी मोहब्बत तकवा और ईमान और तेरी तेरा बुग्ज कुफ्र और निफाक। या रसूल अल्लाह आपकी मोहब्बत तकवा और ईमान और आप से बुख जो है कुफ्र और निफाक है कि नहीं है। पैगंबर ने कहा बेशक मेरी मोहब्बत तकवा और ईमान है, मेरा बुख कुफ्र और निफाक है। तो फिर आपने अली से क्यों कहा कि तेरी मोहब्बत तकवा और ईमान, तेरा बुख कुफ्र और निफाक। तो पैगंबर ने फरमाया कि मेरी मोहब्बत तकवा और ईमान है, मेरा बुख्स कुफ्र और निफाक है, मगर मैंने अपनी मोहब्बत और अपने बुख्स को कसौटी और मेयार नहीं बनाया। सुन ले, किस लिए मैं तवज्जो, इसलिए कि ये मरहला है ईमान का शक, और यहाँ बगैर इम्तिहान के सनद नहीं मिलती। यकूलू आमन्ना वहुम ला युस्तनून, सूरह अनकबूत
क्या लोग ये समझ बैठे हैं कि बस वो जबान से इतना कह देंगे कि हम ईमान ले आए और वो छोड़ दिए जाएंगे और उनका इम्तिहान नहीं लिया जाएगा, उनको परखा नहीं जाएगा? तो पैगंबर ने फरमाया कि मेरी मोहब्बत तकवा ईमान है, मेरा बुस दूसरा निफाक है, मगर मैंने अपनी मोहब्बत और अपने बुस को मेयार और कसौटी जांच का मेयार नहीं बनाया। इसलिए भाई तवज्जो, मेयार उसकी मोहब्बत को बनाया जाता है कि जिससे मोहब्बत करना आसान न हो, मुश्किल हो। उसकी मोहब्बत को मेयार बनाया जाता है कि जिसकी मोहब्बत जिससे मोहब्बत करना मुश्किल हो, आसान न हो। मुझसे तो हर एक मोहब्बत करने लगता है। वजह यह है मैं तवज्जो कि मैं हूँ रहमतुल लिल आलमीन, वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन। मुझसे मोहब्बत करना इसलिए आसान है और मुझसे इम्कान बुग़्ज़ और अदावत इसलिए बहुत कम है कि मैं रहमतुल लिल आलमीन बन के आया। मैंने न कब्ज़ा शमशीर पे हाथ रखा, न मैंने तलवार चलाई, न मैंने गले काटे। जब मैंने गले नहीं काटे तो मुझसे इम्कान अदावत भी नहीं है। बहुत सामने की बात अर्ज कर रहा हूँ। मोहब्बत उसी के मेयार बनाई जाती है कि जिसके इम्कान नफरत हो। पैगंबर ने कहा मेरी मोहब्बत, मेरा वो, मुझसे अदावत करने वाले मिलेंगे नहीं। मैं रहमतुल लिल आलमीन हूं। अगर मैं कब्ज़ा शमशीर पे हाथ रख के और सयाफी करके गले काटता तो मेरे दामाने रहमत पे खून के धब्बे अच्छे न लगते। बेदार है कि नहीं है? अब ये दामाने रहमत की लाज बचाने वाला कौन है? मैं तलवार चलाता तो मेरे दामाने रहमत पे खून के धब्बे आते। मैं रहमतुल रहमतुल लिल आलमीन बन के आया था और गले काटता खून बहाता तो मेरे रहमत के ये मुनाफी था। भाई यही सबब है कि मैंने तलवार न चलाई मगर अल्लाह और रसूल के हुक्म से मेरी नियाबत में तलवार चलाने वाला है अली। अल्लाह और रसूल के कहने से अली ने तलवार चलाई, गले काटे। हुक्मे जिहाद मोहम्मद को है, तलवार अली चला रहे हैं। भाई तवज्जो है कि नहीं है? यानी अल्लाह और रसूल का भरोसा और एतबार और अल्लाह और रसूल के कहने से अली ने तलवारें चला के बुजुर्गों की गर्दनें काट के अपनी नस्लों में बुग़्ज़ और अदावत मोल ले ली। अल्लाह और रसूल ने कहा कि आए मेरे रसूल, अल्लाह ने कहा है मेरे रसूल, इसने अपनी तरफ से तलवार नहीं चलाई है, मेरे कहने से तलवार चलाई, आपके कहने से तलवार चलाई, इसकी जाती दुश्मनी नहीं थी। तो जब हमारे और आपके कहने से इसने दुश्मनियां मोल ले ली है कि जब से अली की तलवार की चोट बदरो ओहद और सिफीनो हुनैनो नहरवानो जमल में ज़र्बे अली की चोट खाने वाले, जब कभी अली की विलायत की पुरवाई चलती है तो बद्र ओहद और जमल और सिफीन की ज़र्बों से चोट खाने वालों की सुलबों में जो नुतफे थे आज तक उनके दुफन होती चली आ रही है।
کہنا ہے؟ اللہ نے کہا میرے عدل کا تقاضا یہ ہے کہ اس نے اپنی طرف سے تلوار نہیں چلائی ہے، میرے کہنے پہ چلائی ہے، آپ کے کہنے پہ چلائی ہے، ہمارے اور آپ کی طرف سے تلوار چلا رہا ہے، تو آپ عدل کا تقاضا انصاف یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی وجہ سے اس نے دشمنی مول لے لی ہے، تو آپ تقاضا عدل یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی محبت میں یار نہیں ہے بلکہ جو اس سے محبت کرے گا اس نے دشمنی آپ کی وجہ سے لی ہے، بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ اور اگر کسی کو علی کے ہاتھ پر بھروسہ نہیں ہے تو یہ پوچھو کہ بدر و احد میں تلوار جو چل رہی ہے کس کے کہنے پر؟ بھائی بہت خاص توجہ، میں ایک طرف اشارہ کرتا ہوں، آپ کے اذان عالیہ پہنچے، صفاقی اور شمشیر زنی اور خون بہانا فطرت بشری کو وحشت ہے خون بہانے سے، یہ فطرت کے خلاف کام کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں، سجدے سیف ہیں، تلوار چلانے سے وحشت ہوتی ہے، بھائی کسی کی سجدے کی ادا زیادہ سیف لگ رہی ہے یا تلوار چلا کے گلا کاٹنا جانے لینا؟ بس ظاہر ہے یہ سیفسٹ ہے مگر اس میں بھی ایک فلسفہ ہے، فرشتے یہی تو نہیں سمجھ پائے تھے؟ اے توجہ توجہ، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کو اب ذرا سا ایک زینہ اوپر لے جاؤں، ہے نا، غلطی میری ہے کہ آپ کا ٹیسٹ سمی نے ہائی کر دیا ہے، کبھی کبھی لگتا ہے کہ بچے نہیں سمجھ پا رہے ہیں تو نیچے آنا پڑتا ہے، مگر ہم تھوڑا سا اڑان چاہ رہے ہیں، اگر آپ تیار ہیں بازو پھڑا کے دیکھ لیں اڑیں گے ساتھ میں؟ میں توجہ کا طالب ہوں، جب اللہ نے اعلان خلافت آدم کیا، ابھی تو آدم کا نام نہیں ہے، انی جعلن فلاس خلیفہ، فرشتوں نے احتجاجی لہجے میں پروٹیسٹ کیا، اتجلو فیہا من یسود فیہا و یستقب دیما و نحن نصبح بحمدک و نقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون، فرشتوں نے کہا کہ ایسوں کو بنائے گا زمین پر خلیفہ اپنا نمائندہ کہ جو فساد کرے، خون ریزی کرے، تلوار چلائے، خون بہائے، ذرا حالانکہ ہم تیری ہم کی تسبیح تیرے سجدے کرتے ہیں تیری پاکی کا اعلان، یعنی وہ شمس، یعنی اللہ نے کہا انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے کہ میرا انتخاب نظر کون ہے، ایک پرچہ آ چکا ہے، اگر یہ وہی مضمون ہے تو مجھے یاد ہے، تھوڑی دیر بعد ہوگا یہ سب، ایک صلوات پڑھیں پھر محمد علیہ وسلم، نہیں مل جل کے صلوات پڑھیں پھر محمد علیہ وسلم، فطرت بشری فرشتے کیا کہہ رہے ہیں آپ دیکھیں، خدا کہہ رہا ہے کہ ہم بنانے والے نمائندہ، فرشتے کہہ رہے ہیں کہ ایسوں کو بنائے گا جو فساد کرے، خوریزی کرے، ذرا حالے کہ ہم تیری ہم کی تسبیح تیرے سجدے کرتے، ہم تو بڑے سیف ہیں، ہمیں نمائندہ بنا دے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری خمیر بشریت میں فرشتوں نے شمشیر زنی اور صفاقی اور خون بہانے کی چنگاریاں دیکھ لی تھیں، ورنہ وہ معصوم فرشتے کہ بے رب گفتگو نہ کرتے، اور اگر ان کا خدشہ اور خطرہ غلط تھا تو اللہ کو چاہیے تھا فوراً کنڈم کرتا کہ نہیں ایسا نہیں ہے، میرے ساتھ ہے کہ نہیں ہے، اللہ کو چاہیے تھا فوراً کنڈم کرتا، سورہ میں ذکر آ جاتا اسی سورہ بقرہ میں کہ نہیں نہیں میرے فرشتوں کسی کو ایسے کو نہیں بناؤں مجھے تلوار چلا یا خون بہایا گردن کاٹے، فرشتوں نے اعتراض کیا، اللہ نے کنڈم نہیں کیا، مگر ان کی بات تو بھی 100% نہیں مانا، توجہ ہے بھائی، اتنا کہا کہ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، اس کا مطلب یہ ہے اللہ نے نہ شمشیر زنی کو کنڈم کیا، نہ ہر شمشیر زنی کو قبول کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ نگاہ پروردگار میں تلوار چلانا، خون بہانا ایبسلوٹلی رانگ نہیں ہے، نہ ہر تلوار صحیح ہے، نہ ہر تلوار غلط،
بڑی حق کو نتیجے تک لانے کے لیے ساتھ ہے کہ نہیں ہے؟ ان کا اعتراض یہ بتا رہا ہے کہ وہ دیکھ رہے تھے بشریت کے خمیر میں بہرحال کچھ نہ کچھ انہیں نظر آ رہا تھا. اللہ نے کنڈم نہ کیا, اس کے مطلب یہ ہے کہ شمشیر چلانا, خون بہانا یہ ہے بشریت کے مستقبل و مقدر میں تھا. فرشتے اسی کو دیکھ کے گھبرا رہے تھے, مگر اللہ نے کہا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ شمشیر زنی کو کنڈم کیا, نہ ہر شمشیر زنی کو ریکگنائز کیا. بھائی بہت خاص توجہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ اب اللہ, بھائی توجہ, اب اللہ نے ہر شمشیر کو نہ ریکگنائز کیا ہے نہ ہر شمشیر کو کنڈم کیا. اب وہ کون سے ہاتھ اور کون سی تلواریں ہیں کہ جن کے اعتبار پہ اللہ نے فرشتوں سے یہ کہا جو میں جانتا ہوں. وہ کون سا ہاتھ ہے, وہ کون سی تلوار ہے کہ جس کے بھروسے پر اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ جو ہم جانتے ہیں تم نہیں جانتے, وقت آنے دو. بھائی یہی سبب ہے کہ میدان احد میں شمشیر علی چلی, کثرت ضربات سے تلوار علی ٹوٹی, ادھر آسمان میں بجلی کاندھی, آیت پکاری وانزلنا الحدید فیہ باس شدید ومنافع للناس, ہم نے آسمان سے لوہا نازل کیا جس میں گھمسان کی لڑائی ہے مگر لوگوں کا فائدہ ہے. آیت کے لفظوں پہ غور کریں, وانزلنا الحدید فیہ باس شدید ومنافع للناس, ہم نے آسمان سے لوہا نازل کیا اس پہ گھمسان کی جنگ ہے, لڑائی ہے مگر لوگوں کا فائدہ ہے. یہ کون سا لوہا ہے؟ ہر لوہا زمین سے نکلا ہے, ایک ہی لوہا ہے جو آسمان سے آیا, یہ ہے ذوالفقار کا نزول. اے توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ہاتھ کون سا ہے؟ اللہ کے گھر میں اللہ نے بھیجا, ہاتھ بھی وہی کا ہے, تلوار وہی کی ہے. ہاتھ میں تلوار علی کے رسول نے دی, جبرائیل لے کر آئے, اب پھر سے علی نے حملہ کیا. بے توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ادھر علی کی تلوار چل رہی ہے, ادھر سر برس رہے ہیں, تن پھڑک رہے ہیں, لہو کا دریا کمر کمر, ہر طرف قہر الہی غضب الہی کا طوفان آیا ہے. علی ضربے چلا رہے ہیں, کبھی لشکر پہ حملہ, کبھی پیغمبر کی حفاظت, کبھی میمنا کبھی میسرا, بھاگنے والے بھاگ رہے ہیں, علی اکیلے ٹھہرے ہوئے ہیں. میں توجہ, مگر کمال احتیاط سے یہ تلوار چل رہی ہے کیونکہ فرشتے بھی تو دیکھ رہے ہیں. اتنی احتیاط سے تلوار چل رہی ہے کہ کبھی تو کسی کو چیر کے رکتی ہے اور کبھی کسی کے سر کے قریب آ کے ہٹ جاتی ہے. عجب بالغ نظر تلوار ہے,
کہ اپنے اور غیر کو پہچانتی ہے، یہ دیکھ رہی ہے کہ اگر صبح قیامت تک بھی وہ نہ سہی، اگر اس کی نسل میں بھی کوئی کتنی سی بھی رمق ہے ایمان کی، صبح قیامت تک اگر کوئی ایک بھی مومن پیدا ہونے والا ہے تو یہ تلوار ہٹ جاتی ہے۔ بھائی سائنس کتنی بھی ترقی کر لے، یہ تو بتا سکتی ہے کہ بطن مادر میں میل ہے کہ فیمیل، مگر کوئی انسٹرومنٹ ایسا نہیں ہے جو شکم مادر میں بچے کا عقیدہ بتا دے۔ کیسوں کو بنائے گا؟
अल्लाह ने दिखा दिया कि आयसों का बनाऊंगा। हर शमशीर गनी सही नहीं और हर शमशीर गनी गलत नहीं। अब ये वही तलवार है जो अल्लाह और रसूल के इशारे पर कि जिसकी फरिश्ते भी तारीफ करे। नहीं और फरमाया, अब ये तलवार चला के जो अपनी नस्लों में बुग्ज़ और अदावत ले गया है, तो अल्लाह और रसूल ने कहा कि तो सही, हम अपनी मोहब्बत नहीं मानेंगे जब तक कि इससे मोहब्बत न करें। इसलिए मोहम्मद ने अपने को हटा के आले मोहम्मद कहा, अपने को पीछे करके कहा अय अली तेरी मोहब्बत तकवा और ईमान, तेरा बुग्ज़ कुफ्र और नफाक, इसलिए कि मुझे और अल्लाह को चाहना आसान है, तुझे चाहना बहुत मुश्किल है। तुझे वही चाहेगा जो अल्लाह के हर फैसले पे राजी हो, चाहे उसके बाप के खिलाफ हो। क्या सुन रहे हैं? तवज्जो है कि नहीं है? ऐ अली से शिकवा रखने वालों, और आज तक बुग्ज़े अली की भट्टी और जहन्नम में जलने वालों, बदरो ओहद और जमल और सिफीन और नहरवान का आज बदला चुकाने वालों, तुम्हें अली के हाथ से अली की तलवार से तकलीफें हैं? अगर मोमिन हो तो ये क्यों देख रहे हो कि किसने गला काटा, न ये देखो कि किन तुम्हारे बुजुर्गों का गला काटा, ये देखो किसके कहने पर काटा। बस तमाम है मंजिल, चंद जुमले और हैं। अगर मोमिन हो, अगर अल्लाह से मोहब्बत है, तो अली पर भरोसा करो, क्योंकि अल्लाह और रसूल के कहने से अली ने तलवार चलाई है। बेदार है कि नहीं है? एक जुमला संभाले। आज तक के मुसलमानों से, सदियों से लेकर आज तक के मुसलमानों से यह खिताब है कि अगर अल्लाह और रसूल से मोहब्बत है तो यह ना देखो कि किसके गले अली ने काटे, बल्कि अगर मोमिन हो तो अपने असलाफ के कातिल से मोहब्बत करके दिखाओ। अगर अल्लाह और रसूल से मोहब्बत है, अल्लाह और रसूल के कहने से अली ने तलवार चलाई, तो ये ना देखो कि किसका गला काटा, ये ना देखो कि अली ने काटा, बल्कि ये देखो कि किसके कहने से काटा। अगर मोमिन हो, अगर अल्लाह और रसूल पे भरोसा है, तो अली के हाथ और अली की तलवार का एतबार अल्लाह और रसूल ने लिया। ये वो सैफुल्ला नहीं है किसी दरबार का, बल्कि ये इल्मे इमामत से जायजा लेकर जो मुस्तहिक होता है उसी पे तलवार चलती है, बल्कि अली की तलवार मुकाबिल के अकीदे का फैसला करती है। नहीं संभाल रहे यार? अली की तलवार इतनी मोतबर है कि मुकाबिल के अकीदे का फैसला करती है। अगर काट दे तो समझोगे अकीदा गलत, और अगर हट जाए तो इतनी गुंजाइश है ये ना सही तो इसकी नस्ल में कोई आने वाला है। ना बड़ी मोतबर तलवार है, मगर आज तक तुम्हें बुग्ज़े अली सवार है कि अली के चाहने वालों से बदले लिए जा रहे हैं, अय्यामे आज़म में बदले लिए जा रहे हैं। तो मैं ऐसे मुसलमानों से कह रहा हूं कि अगर बदर उहद और जमल और सिफीन की चोटें तुम्हें बुग्ज़े अली से नहीं बचा पा रही हैं, तो फिर तुम्हारे ऐसे मुसलमानों के इस्लाम से अमर इब्ने अब्द बुद्ध की बहन का कुफर पहुंचे कि नहीं पहुंचे? भाई बाप दादा परदादा बुजुर्गों पीरों जिसके जिसके चोट लगी हो, बद्र से लेकर नहरवान तक, अगर अली का बुख नहीं दिल से जा पा रहा है, वाह वाह वाह, अगर अपने मजहब पे बाकी रहने के लिए सबसे बड़ी शर्त ही है बुग़्ज़े अली, तो अपने ईमान का जायजा लो, फिर तुम्हारे इस्लाम से कहीं ऊंचा और बाज़ौ खंडक में मारे जाने वाले अमर अपने अब्द बुद्ध की बहन का शिर्क
तुमसे ही ऊंचा है। नाचा है कि नहीं है? नहीं नहीं, अभी आपके आसाने आलिया बहुत से लोगों के मुतवज्जे नहीं है, और जिनके हैं भी वो उसकी गहराई तक नहीं जा पा रहे हैं। लिहाजा जंग खंदक में तवज्जो है कि नहीं है, कि जिसमें अली के हाथ और तलवार के एतबार की एक और हदीस आई। जब अमर के सर पे मारी अली ने, तो पैगंबर अल्लाह ने कहा पैगंबर से कि सनद दे दे, जो तेरे सामने तलवार लेके नस्लों में दुश्मनी लेकर जो बलाएं हमारी और तुम्हारी टाल रहा है, तुम्हारे बाप भी मेरे दीन को इसी हाथ के एतबार की जरूरत है, इसलिए सुबह कयामत तक की सनद दे के जाओ, ताकि जो भी तुम्हारे बाद इसके मुकाबिल आए खता इश्तेहादी का पैबंद न लगा पाए। हदीस आई ज़रबत अलीयन यौम अलखंदा अफ़ज़ल मिन इबादत अस्सक़लैन इला यौम अलक़यामा। अली की एक ज़रबत खंदक के दिन अमर के सर पर अफ़ज़ल है सक़लैन ऊपर और नीचे के तमाम मखलूकात की इबादतें सुबह कयामत तक के लिए जमा कर दी जाए। मीज़ान अदल खुदा के एक पल्ले पर इबादत सक़लैन और एक पल्ले के ऊपर ज़रबत अली, वज़न ज़रबत ज्यादा है, इबादत सक़लैन कम। इबादत सक़लैन जिसमें अम्बिया और मुर्सलीन के सजदे भी हैं। मैं क्या सुन रहे हैं? ये अमर के सर पे ज़रबत मारी थी, मगर उसके बाद का वाकया ये है कि जैसे ही अमर के कत्ल की खबर आम हुई, जाहिर है कि लश्कर कुफर में एक दहशत फैल गई। बहुत बड़ा बहादुर था, तफसील आपको मालूम है, मगर तारीख कहती है कि जैसे ही बहन ने अपने भाई के कत्ल की खबर सुनी, अमर की बहन जल्दी जल्दी उफ्तान और हेजा आई मैदान कताल में, और भाई के लाशे को ढूंढते हुए जैसे ही लाशे अखी के करीब आई, भाई के लाशे में खाई, अभी तो आंसू बह रहे थे, खबर भाई की सुन चुकी थी मौत की, और ऐसा बहादुर भाई कि जो ना बेगैर रोजगार था शुजात में, जब उसके जनाजे में रोती हुई आई तो जनाजे का कुछ आलम ऐसा देखा कि क्रिया खुद ब खुद रुक गया, तजस्सुस के साथ गौर से देखने लगी, न जरा छीनी गई है, न ढाल छीनी गई है, न तलवार छीनी गई है, न बेअदबी की गई है, न मुसला बनाया गया, न आजाओ जमाने काट के तौहीन की गई। आंसू पोंछ के बड़ी हैरत से कहती है, मन कातिलो दिल से कहती है, एक बार ये कहती है कि मेरा भाई का कातिल तो बड़ा शरीफुन नस लगता है, मेरे भाई का कातिल तो बड़ा शरीफुन नस लगता है। फिर कहती है, मन कातिलो अखी, मेरे भाई का कातिल कौन है? लश्कर से आवाज आती है, अली इब्न अबी तालिब। बस जैसे ही मौला का नाम सुनती है, चार मिसरे फिल बदी अपने भाई के जनाजे पे खड़े होके, बहादुर भाई के जनाजे पे खड़े होके बहन कह रही है, जज़्बात के समंदर को जब्त करके मदह अली शुरू करती है, कहती है कि लौकाना कातिलो अमरन गैरा कातिल ही लकुन तो अब की अलैहि आखिरल अबदी वलाकिन कातिलहु मन ला युआबु बिही वकान अबूहु युदअ बिज़तल बलदी। वो कहती है कि अगर मेरे भाई के असली कातिल के अलावा, भाई के असली इस कातिल के अलावा अगर कोई और मेरे भाई का कातिल होता, तो मैं हमेशा उसके जनाजे पे खड़ी रोती रहती, मगर मेरी मजबूरी ये है कि मेरे भाई का कातिल तो वो है कि जिसमें कोई आयब नहीं निकाला जा सकता। चमन चमन कली कली अली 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 अली, चमन चमन कली कली अली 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 अली, नगर नगर गली गली अली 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 अली, नगर नगर गली गली अली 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 अली, नारा हैदरी या अली या अली या अली। बस खत्म है बात। तो आए मुसलमानों, क्या कह रही अमर की बहन भाई के जनाजे में खड़ी, क्या कर मेरे भाई का कातिल कोई और होता तो मैं हमेशा उसके जनाजे पे रोती, मगर क्या किया जाए, मेरे भाई का कातिल तो वो है कि जिसमें कोई कमी कोई आयब नहीं निकाला जा सकता, और जिसका बाप कदीम जमाने से सैयद बलद का लकब हासिल किए हुए है। अब समझ में आया
अब समझ में आया कि तुम मुसलमान हो के 1400 साल बाद भी मक्तूलीन का मातम कर रहे हो और अली से बुफ कर रहे हो। तुम्हारे इस्लाम से कहीं ऊंचे लेवल का अम्र की बहन का शिर्क और कुफर है कि मुशरिक हो के भी वो अली में आयब नहीं निकाल पाई। अब तुम्हारे इस्लाम को मेरा सलाम है। ये है काबिले मोहब्बत, ये है काबिले मोहब्बत कि मक्तूल की बहन भी नफरत न कर पाए। ऐसा महबूब होना चाहिए। बस अजीजों, वो वक्त आ गया है कि जिसके लिए मुझे इशारा किया गया है। आप तब जिसके क्या वक्त ज्यादा जाया हो, आप वो फर्ज अदा करना शुरू करें। यानी मेरा मतलब ये है कि अल्लाह को फर्ज दे, और जाहिर है कि आपके ताउन से ये मजालिस हो रही है, आप ही के ताउन से सारा इंतजाम हो रहा है। बराए खुशनूदी मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद तर सलावात। सलावात पढ़ते रहे और बिस्मिल्लाह आखिर है सफर मोहब्बत की।
यहां तक आना जरूरी है, और जो यहां आ जाए उसको भी डायरेक्ट आने की इजाजत नहीं है। तवज्जो है कि नहीं है? कि वो ये कहे कि हम मोहब्बत अली करते हैं, नहीं, मोहब्बत अली कहां से लाया है? इत्तेबाए रसूल से गुजर के आना पड़ेगा, और जब इत्तेबाए रसूल से आएगा तो अली का मोहब्ब जो है वो एहतराम शरीयत भी करेगा। बहुत खूब, बहुत खूब, क्या कहना, माशाल्लाह। जो शरीयत की तौहीन करते हैं वो मोहब्बत नहीं, वो फरेब मोहब्बत में मुब्तला है। चुनांचे अली और औलाद मोहम्मद की मोहब्बत, सफर मोहब्बत का इख्तिताम आल मोहम्मद की मोहब्बत पर है, और इसलिए इसे मेयार बनाया गया, क्यों जो इनसे मोहब्बत करेगा वो इनकी अदाओं से मोहब्बत करेगा। अल्लाह ने अपनी शरीयत पे अमल करवाने के लिए इनकी बेआयब और हसीन जिंदगी और किरदारों को इस्तेमाल किया है कि जब इनसे मोहब्बत, इनकी अदाओं से मोहब्बत होगी तो इनकी अदा की नक्काली करने लगोगे, उसकी नकल करने लगोगे। अब अगर महबूब महबूब है तो उसकी अदा भी महबूब होगी, लिहाजा अगर आले मोहम्मद महबूब हैं तो इनकी हर अदा की नकल करो। ये कैसा है कि मोहब्बत हुसैन से है और नमाज यजीदियों की तरह पड़ी जाए। जहां से तरीकत और मवद्दत और मोहब्बत ली है वहीं से शरीयत भी लेनी पड़ेगी। वाह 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 वाह, बस अजीजों यही है खुलासा पैगाम हुसैन कि जहां से मोहब्बत ली है, जहां से तरीकत ली है, जहां से अकीदत ली है, वहीं से शरीयत लेनी पड़ेगी, वरना क्या फर्ज था? अगर फकत अल्लाह और रसूल का मसला होता तो उधर भी वही लोग तो थे। कौन था ऐसा कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह बज़ाहिर कह नहीं रहा था लश्कर यज़ीद? कौन था जो मोहम्मद रसूलुल्लाह कह नहीं रहा था? मगर हुसैन खड़े हो गए, और इतना याद रहे कि जब तक के कोई एक मिल्लत हो उसके खिलाफ तलवार नहीं चलती। हुसैन का खड़ा हो जाना, इनकार बैत करके और करबला के मैदान में तलवार चला लेना, इस बात की दलील है कि जो आले मोहम्मद के मुकाबले आ जाए वो मिल्लत इस्लामिया से खारिज है। यह है करबला का दर्स। बस अजीजों यही सबब है कि हुसैन हर तरह के नमूने लेके चले थे मैदान करबला के, हर तरह के नमूने, हर सिनो साल के नमूने। अल्लाह अकबर, तमाम शोहदा एक तरफ मगर एक ऐसा है शहीद कि जिसके आने का हुसैन को इंतजार था। जब तक के वो आना लिया है हुसैन निकले नहीं मदीने से। आपके जहन पहुंच गए वो कौन है? वो देखने में तो बहुत छोटा है मगर उसका वजन शहादत इतना संगीन है कि हुसैन जानते थे कि इख्तिताम शहादत असगर के बगैर नहीं हो सकता, एतबार शहादत असगर है। जैसे रसूलुल्लाह ने रिसालत का मिशन शुरू नहीं किया जब तक के काबे में अली नहीं आ गया, हुसैन ने अपने शहादत के मकसद को शुरू न किया जब तक के हुसैन के घर में छोटा अली ना आ गया। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि ये वो है बच्चा कि जो आया ही था जाने के लिए। साहिबाने दिल, साहिबाने औलाद, अजब वो मंजर है जब हुसैन निकल रहे हैं मदीने से तो रिवायात कहती हैं कि जब सुगरा मायूस हो गई कि मुझे बाबा नहीं ले जाएंगे तो सुगरा ने असगर को ले लिया, गैर महसूस तरीके से बहन ने भाई को ले लिया। रिवायात कहती है कि सब जा रहे हैं, सब सवार किए जा रहे हैं, हुसैन की नजर इस मरहले के ऊपर है जो देखने में तो शायद कोई महसूस ना करे मगर हुसैन इस कश्मकश को नफसियाती महसूस कर रहे थे और जानते थे कि असगर के बगैर हल्का रह जाएगा वाकई है करबला। इसलिए तारीफ कहती है कि एक बार हुसैन ने अपने
हाथों को बढ़ा के असगर को गोद में लेना चाहा सोहरा की आगोश से, मगर असगर ने अपने मुंह को फेर लिया और सोहरा से लिपट गया। जब तमाम कोशिशों के बावजूद न रबाब की गोद में आए, न सकीना की गोद में आए, न जैनब की गोद में, न हुसैन की गोद में, बस अब हुसैन ने वही कहा कि जो असगर को करबला में करना था, वही कहा, न जाने क्या कहा, फकत तारीफें कहती है, रिवायत में है कि हुसैन ने झुक के असगर के कान में कुछ कहा। और अब जो आगोश फैलाई तो बहन की गोद से होमक के बाबा की गोद में आ गए। सुग्रा मायूस हो गई, काफिला आगे बढ़ गया। आजादारो, मंजिल ब मंजिल गुजरता हुआ यह काफिला दो मुहर्रम को मैदान करबला पहुंच गया। आप जानते हैं बंदिशे आप, कल 7 मुहर्रम आने वाली है, ये सब लग गई। बंदिशे आप 7 मुहर्रम से नहीं हुई है, बल्कि बंदिशे आप जो है वो 4 मुहर्रम से हो गई थी। 4 मुहर्रम को फुरात, 2 मुहर्रम को जो खैमे फुरात के किनारे अब्बास ने अपने हाथों से नस्ब किए थे, 4 मुहर्रम को जब फिम्र रिसाला लेकर आया तो कुछ गुफ्तगु हुई, मगर ये मरहला जैनब ने सर कराया था। अब्बास बिथरे खड़े थे कि खैमे फुरात के किनारे से नहीं हटाएंगे। इमाम हुसैन जनाब जैनब की खिदमत में आके कह रहे थे कि आए बहन, मेरा शेर बिफर गया है तराई, ये काम तुम्हारा है जैनब। बस अब्बास को बुलाया था, शमशीर से खत खींच के गए थे कि इसके उधर ही रहना वरना करबला की जमीन उलट दूंगा। और आए थे बीबी की खिदमत में तो जानुओं को टेक के घुटनियों चल के आए। पूछा, बीबी शहजादी क्या हुक्म? जैनब ने कुछ नहीं कहा, फकत ये कहा, ऐ मेरे शेर, हुसैन का चेहरा देख रहे हो? बस समझ गए अब्बास, चेहरे हुसैन की रंगत बदली हुई थी, मकसद समझ गए, कहमे हट गए। जितना पानी जमा करके ला सकते थे मशकों में, बस वो पानी था। बंदिशे आप 4 को हो चुकी थी और 7 तारीख को पानी बंद नहीं हुआ है, बल्कि 7 मुहर्रम से खैमों में पानी का कहर पड़ गया। बस साहेबाने औलाद, मैंने महसूस करने के लिए ये बात बताई कि आप अंदाजा लगा ले, 4 से पानी की किल्लत शुरू हो गई। जाहिर है कि बड़ों की कोशिश ये होगी कि ज्यादा से ज्यादा पानी रह जाए ताकि बच्चों के काम आता रहे। इसका मतलब यह है कि बड़े और पहले से तशनगी में मुबतला थे। और ये बात भी आपको अच्छी तरह मालूम है कि शीरखार जो होते हैं, जो बच्चे होते हैं छोटे से, जो दूध पीते हैं, वो पानी अलग से नहीं पीते, बल्कि उनका पानी जो है वो माँ के शीर के साथ होता है। उनके पानी की कमी शीरे मादर से पूरी होती है। अब आप अंदाजा लगाए करबला की वो खवातीन, वो नबी जातियां, वो जो घर से बाहर ना निकली हो, सुनेंगे रिवायत के फितरे हैं, ये कोई नफ्सियात खाली नहीं है, बल्कि रिवायत में ये नफ्सियात मौजूद है कि फौजों के रिसाले आते थे और घोड़ों की टापों की धमक जो होती थी उससे नबी जादियां दहल जाती थी। पानी की किल्लत और वो घोड़े की टापों की धमक से दिल दहल जाना, उससे माओ के शीर खुश्क हो गए थे। अब रबाब का ये छोटा सा ऊंचा दहन, खुद रबाब पानी कम पी रही है, दिल दहला हुआ है, असगर अलग से पानी नहीं पी रहे, माँ के दूध में कमी आ चुकी है। अब इससे अंदाजा आप लगा सकते हैं कि 3 दिन की शिद्दत आतश के बाद शबे आशूर तक असगर का आलम क्या होगा। पर यही सबब है कि हुसैन अपने खैमे में कभी कभी शबे आशूर के मंजर में यह लिखा है कि बीबियों के खैमे से रोने की आवाज बुलंद होती थी शबे आशूर, और हुसैन खैमे से निकल के जल्दी से आते थे कि खैर तो है जैनब। और बीबियां कहती थी, ए मेरे भैया, ए आका और मौला, बस बार बार लगता है
अजान को झूला झुला रही है और साथ में ये कहती जा रही है, ऐ मेरे नफ्ते जिगर, मैं जानती हूँ तू बहुत छोटा है, एक सुबह कुर्बानी आले मोहम्मद का दिन है, ऐ मेरे लाल, अरे तू सैयदा का पोता है मगर मेरा खून मेरा दूध तेरी रगों में दौड़ रहा है। ऐसा ना हो कि हुसैन की नुसरत में कोई कमी हो जाए तो इल्जाम मेरे शीर पे आएगा। अरे तेरे हाथ मेरी आबरू है मेरे शीर खार। ऐसा ना हो, अरे सुबह आशूर नमूदार हुई, एक जनाजा दूसरे जनाजे पे हुसैन लाते चले जा रहे हैं। अजब मरहला है, आप तारीख कर्बला पे गौर करें कि पैगंबर के जमाने की जंगे और कर्बला की हुसैन की जंग में एक फर्क है। पैगंबर अपनी जंगों में घर वालों को पहले भेजते थे और घर वालों के बाद भेजते थे असहाब अंसार को, मगर कर्बला में हुसैन ने यह अंदाज उलट दिया। हुसैन ने असहाब जानसारों को पहले भेजा और घर वालों को बाद में भेजा। उसका सबक बताएं क्या है? पैगंबर के जमाने में जीना आसान था, मरना मुश्किल था, इसलिए चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा खा ले, पी ले, लुक से जिंदगी उठा ले, सैराब हो ले, लिहाजा बाद में जाए। घर वाला पहले बरसी के फल खाए, पहले आगे शमशीर खाए, लिहाजा घर वालों को पहले भेजते थे और बाद में भेजते थे असहाब को। हुसैन ने ये तरतीब इसलिए उल्टी कि कर्बला के मैदान में जीना मुश्किल था, मर जाना आसान था। बहुत तवज्जो कीजिएगा तो आपको महसूस होगी ये मुसीबत। कर्बला के मैदान में जीना मुश्किल था, मरना आसान था, इसलिए ये चाहते थे कि अगर लज्जत जिंदगी नहीं है, अगर पानी भी नहीं है, तो क्यों तलखी हयात दे, जल्दी से शहीद हो, बाबा और नाना के हाथ से हौसे कौसर से सैराब हो। इसका मतलब यह है, इसीलिए हुसैन घर वालों को पहले नहीं बल्कि बाद में भेजते थे कि जिंदगी की शिद्दत ये ज्यादा से ज्यादा बर्दाश्त करें। भाई यही सबब है कि अब्बास को असहाब के बाद भेजा है, तुम ज्यादा झेलो, तुम घर वाले हो। अकबर को बाद में भेजा है, जौन और जवान हुर पहले जाए, हुर अभी आया है अभी जाए, अगर एक घूंट पानी नहीं तो जहमत जिंदगी भी क्यों दे। हाय मजलूमियत हुसैन, यानी जिसमें जितनी ज्यादा कुव्वते बर्दाश्त थी, जिसमें जितनी ज्यादा कुव्वते बर्दाश्त थी, उसको हुसैन ने उतने ही बाद में भेजा है। अब्बास और अकबर को मोहम्मद और कासिम के बाद भेजा, औलाद अकील और जाफर के बाद भेजा, क्योंकि ये कमर बनी हाशिम है, अली का वारिस है और शबीह रिसालत है। यानी जिसमें जितनी ज्यादा कुव्वतें बर्दाश्त थी, जो जितना ज्यादा झेल सकता था, उसको उतने ही बाद में भेजा। बस अब मैं कहूंगा मेरे मौला, यहाँ तक तो मेरी अकल ने साथ दिया, अब्बास को बाद में भेजा, अकबर को बाद में भेजा, मेरे समझ में आया, मगर मेरे मौला यहाँ पे अकल हैरान है कि असगर को अकबर के बीमार, अरे अब्बास के बीमार और मोहम्मद के बीमार, बस अपने से पहले, अरे कितनी कुव्वते बर्दाश्त थी उस सैयदा के नंदे से उच्च दहन में। कोई है मददगार जो मेरी मदद को पहुंचे, कोई है फरियाद रस जो गरीबुल वतन अयक्का और तनहा की फरियाद को पहुंचे, कोई है ऐसा जो रसूल की बेटियों से दुश्मनों को दफा करे। मेरी जिंदगी में लश्कर और हल बढ़ रहे हैं। सुनो आजादारों, पहला इस्तगासा इस्तगासा मुतलक था, जाते खुदा भी शामिल थी, एक रुका हुसैन के सर पे आके गिरा, उसने लिखा था, ऐ मेरे हबीब महबूब, शहादत तुझ पे
फर्ज नहीं है, ये तेरी मोहब्बत है कि 72 सर लेके आ गया मेरे बंदे। अरे तू जा तो अपनी जान को बचा ले हुसैन। हुसैन ने हाथ जोड़ के कहा कि जान नहीं बचाना है, मदद तुझे से चाहिए, जान बचाने की मदद नहीं, ये कासा है सर भी तेरी बारगाह में कबूल हो जाए। दूसरा इस्तेगासा अल्लाह को अलग करके बुलंद किया तो उकूले कादेसा अरवाह मुकद्दसा और अंबिया मुरसलीन तमाम फरिश्ते फजाए करबला में आ गए। हर एक आगे बढ़ के कहता था हुसैन मुझसे कोई मदद, हुसैन मुझसे कोई मदद। इब्राहिम खलील बहुत करीब आके बोले ऐ मेरे लाल उस पे मुझे नाज है, कोई मदद? कहा नहीं आपसे कोई नहीं मदद। अरे परों का साया महसूस किया, देखा जिब्राइल साया किए खड़े हैं। कहा कोई मदद? कहा हट जा जिब्राइल, ये वक्त इम्तिहान है। जिब्राइल ने कहा शहजादे मैंने भी झूला झूला मैंने भी जख्मी जलाई है, मैंने भी लोरिया दी है, जिब्राइल ये वक्त मदद है। अब आखिरी इस्तेगासा तीसरा है कि जिसमें अंबिया और सलील और फरिश्ते अलग, अल्लाह अलग। अब ये इस्तेगासा सुबह कयामत तक के लिए है, हुसैन के मकसद के मददगारों के लिए। हल मिन्ना सरिन यंसुरुना, ये इस्तेगासा आपके लिए भी है कि मेरे मकसद को न भूलना, मेरी मदद करते रहना। मुबारक हो के आजादार, अरे जहाँ के नजराने दे के मकसद है हुसैन फैला रहे। मौला इन गरीबों के नजरानों को कबूल कर लीजिए जो लब्बे कह रहे हैं आपकी हर मिल पर, वो पाकिस्तान हो या अरब और हिंदुस्तान के इलाके। मौला न मौला इन माओ के इन बेवाओं के नजराने कबूल कीजिए। हुसैन ने आखिरी इस्तेगासा लगाया हल मिन नासिर यंसुरुना हल मिन मुगीस यगूसुना, पर जैसे ही इस्तेगासा लगाया खैमे से फिर रोने की आवाज आई, बुलंद आवाज आई। जल्दी जल्दी खैमे के दर पे आए, रहबार से उतरे नहीं बल्कि एक बार पर्दा हटा के कहा या उख्तैया, ऐ मेरी बहन ज़ैनब, ऐ रोने का सबब क्या है? क्या मैंने कहा नहीं था कि मेरी जिंदगी में न रोना, इसलिए कि मेरे बाद तो अब रोना ही रोना होगा। ज़ैनब ने कहा ऐ मेरे भैया, और कोई सबब नहीं है बल्कि आपकी इस्तेगासे की आवाज में ऐसा दर्द था कि असगर ने अपने को झूले से गिरा दिया। ये भैया किसी से संभल नहीं रहे हैं, न रबाब न हम न सकीना। हुसैन ने कहा मैं समझ गया बहन, रावलीनी वलदी मेरे बच्चे को मेरे हाथों पे दो। हुसैन ने बच्चे को लिया, अबा का सहारा किया, जलती हुई धूप में साया अबा करके मैदान की तरफ चले। दुश्मन समझे कि हुसैन सुलह चाहते हैं, कुरान ला रहे हैं। मैं कहूंगा हाँ ये वो कुरान नहीं है, ये कुरान सामित तो नहीं है, मगर कुरान नाफिक का सबसे छोटा सूरा है। जैसे वो एतबार उस कुरान का है सूरह कौसर, वैसे ही ये कुरान इस्मत और तहारत का एतबार है। ये है असगर। हुसैन ने दामन अबा हटाया और एक बार कहा ऐ कौमे जफाकार, अगर तुम्हारे सामने नाकिस में मैं खतावार हूँ तो इस छोटे बच्चे की तो कोई खता किसी मजहब व मिल्लत में नहीं है। इसकी माँ का शीर खुश्क हो गया है, इसको थोड़ा सा पानी पिला दो। तो किसी ने नहीं सुना तो एक बार हुसैन ने कहा कि तुमको लग रहा है कि मैं बच्चे के बहाने से पानी मांग रहा हूँ, तो लो मैं इसे जमीन पे लिटा के अलग खड़ा हो जाता हूँ। बस आजादार को साहेबान आदार, हुसैन ने जलती हुई जमीन कि जिसमें दाना भुज जाए, नवाब के गुंचा और मुरझाए हुए गुंचा दहन को जमीन पे लिटा दिया और जमीन गर्म करबला पे लिटा के हुसैन दूर जाके खड़े हो गए। कहा अगर खतरा है कि मैं पानी पीऊंगा तो आप तो आके पानी पिला दो। मगर आपने सुना कि असगर को हुसैन ने लिटाया, मगर रिवायत ये कहती है जमीन तो जल रही थी ना, जमीन तो जल रही थी ना, न बच्चे जलती जमीन पे बर्दाश्त करते हैं न बड़े बर्दाश्त करते हैं, मगर रिवायत ये कहती है कि असगर हिले भी नहीं। इसका सबब कभी आपने गौर किया कि जलती जमीन पे असगर हिले नहीं, असगर तड़पे नहीं? अब सुन ले अगर बर्दाश्त करे तो बच्चे तमाम
मगर हुसैन के उस गुंचा दहान और रबाब की मजलूमियत का अंदाजा जरा लगाए कि रिवायत कहती है कि असगर का हाल क्या था, और रिवायत के ये फिक्रे है साथ में कि मछली जब शिकार की जाती है, बहुत रोएगा, मछली जब शिकार की जाती है तो उसकी मौत से पहले तीन मरहले होते हैं। पहला मरहला वो होता है कि जब पानी से निकाली जाए और जमीन पर डाली जाए तो वो बुलंद उछलती है, एक मरहला ये होता है। दूसरी स्टेज ये होती है मौत से पहले कि अब उसमें उछलने की ताकत नहीं होती, बल्कि वो दाहिने बाएं करवट लेती है, अभी इतना उसमें दम होता है। और मौत से बिल्कुल पहले ये तीसरा मरहला ये होता है कि अब करवट लेने का दम नहीं होता, बल्कि एक ही करवट लेती हुई मछली अपने मुंह में घोलती है, उसे बंद करती है। Let's go.
अली औला यद अली, अच्छा बाप के हाथों में उलट गया। अब हुसैन क्या करते हैं, आसमानों जमीन ने इनकार किया का फैसला। वहां तो हयात कायनात का सवाल, हुसैन ने अपने चेहरे पे उन्हें अंदर बना, यूं ही जाऊंगा बारगाह खुदा में। अब चले खैमे की तरफ, तरद्दुद में है क्या करें, दफन कर दे तो रबाब का शिकवा, ले जाए तो न जाने माँ का क्या हाल हो। इसी तरह तुम में सात बार इस नकलासू में आप करेंगे। बस बनाकर हुसैन तेरे खैमा में आ गए, देखा पहले से रबाब खड़ी है, ए वारिस पानी पिला रहा है। बस पहले सलाम, ए वारिस पानी पिला रहा है। साथी एक कौशल कलाल, क्या जवाब दे रबाब को, जबान से कुछ न कहा, दामने अबा हटा के सर झुका लिया। जैसे ही माँ ने बच्चे के गले का जख्म देखा, अरे तीर भाल का तीर, नन्ना सा गला, नन्ना सा गला, हसे हसे अबा या बुनैया, अरे मेरे बच्चे, अब मिसलो क्या तेरे जैसे बच्चे